हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय क्लास। स्टूडेंट्स, गिव अ थम्स अप, लाइक एंड सब्सक्राइब द चैनल। नाउ वी आर कमिंग ऑन द टॉपिक बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स व्हिच आर रिक्वायर्ड टू प्रिपेयर द अकाउंट्स। अ नंबर ऑफ अकाउंटिंग टर्म्स आर देयर व्हिच आर कॉल्ड सम एक्सपेंसेस, इनकम्स, रिवेन्यूज, असेट्स, लायबिलिटीज एटसेट्रा। Now we are learning about these accounting terms. In our last class, we taught about business transactions. I repeat again, business transactions are those economic events, financial events, which can be measured in the terms of money. Now, next term is account. I hope you have listened a number of times that prepare the account. We are learning the account, and in Hindi we can say khata band kar diya, khata khol diya. What is the account? Now listen here carefully. Under a particular head, here you are going to write a head. All the related transactions are recorded. All the related transactions are recorded under a particular head. Particular head, related transactions. Here I am giving you the examples for two accounts. Under a particular head, that is a particular head. At a particular place, all the related transactions are recorded. And this is called account. My dear students, this is the particular place where you will write all the related transactions. And here you will write the name of the head, which will be called account. For example, I am making here cash account for you. You can write cash. Here it will also show the increase and decrease of that very particular head and the balance of that very account after a particular period of time. Now see here, cash. All the related transactions means all those transactions which are related to cash shall be recorded here. For example, you purchase goods. Purchases account. Purchase cash will decrease here. And in the this is the right hand side, which is called credit side. And this is the left hand side, which is called debit side. And here will be show the increase. These are the rules of debit and credit, which we will discuss in next chapter, seventh chapter. But now you are to learn only what is account. When under a particular head, all the related transactions are recorded at a particular place called account. It is also called ledger. Now, purchase goods, rupees this, paid wages, now in the name of wages, rupees 3, paid salaries, now right here salaries, rupees 10. First transaction was business started with cash, means cash was increased in the name of capital. For example, I think you started with 20 rupees. Now I repeat again, when you started business, in the business the cash increased rupees 20 इन द नेम ऑफ कैपिटल। जब आप अपने घर से लेकर आए पैसा बिजनेस में लगाने के लिए, वो कैपिटल कहलाती है, ओनर्स की 20 रुपीस। जो भी आपने एक्सपेंस किया, मींस कैश का आउटफ्लो हुआ, वो आपने क्रेडिट साइड शो किया, जिससे डिफरेंस निकल कर आया। अब आप सब कह सकते हैं 20 रुपीस लेकर आए थे और कुल मिलाकर इसका ये आपने 15 रुपीस एक्सपेंस कर दिया, तो बैलेंस कितना बच गया वो आप इसमें बैलेंस शो करते हैं। तो फाइनली हम जो अकाउंट्स बनाते हैं, लेजर्स बनाते हैं, वो सारी रिलेटेड ट्रांजेक्शंस को एक पर्टिकुलर प्लेस पर शो करके सिस्टमेटिक वे में बैलेंस टैली करते हैं कि 5 रुपए का बैलेंस आया। और इस तरीके से जो अकाउंट्स की डेबिट और क्रेडिट साइड है, दोनों का टोटल हम 20-20। इन द सेम मैनर वी आर टॉकिंग अबाउट हियर। अंडर ए पर्टिकुलर हेड ऑल द रिलेटेड ट्रांजेक्शन आर रिकॉर्डेड। जितनी भी ट्रांजेक्शन होते हैं रिलेटेड, वो रिकॉर्ड कर दी जाती है। लेट सपोज ये आपका परचेजेस अकाउंट है, तो आप बना रहे हैं परचेजेस अकाउंट। परचेजेस अकाउंट इन द सेम मैनर
this is the expense. Left hand side is called debit and right hand side is called credit. ये हमने नाम चेंज किए केवल और यहां डिक्रीज. अब हमने गुड्स परचेज करी, परचेज गुड्स कैश में परचेज करी 5000 की, तो 5 आपने उधार परचेज करी तो जिसके नाम से जिससे खरीदी थी उसका नाम, अदरवाइज क्रेडिटर्स अकाउंट रुपीज 10. तो इस तरीके से आपने जितने भी परचेज से रिलेटेड ट्रांजेक्शन है, चाहे वो कैश बेसिस हो क्रेडिट बेसिस हो, यहां रिकॉर्ड कर दें. अंडर अ पर्टिकुलर हेड ऑल द रिलेटेड ट्रांजेक्शन आर रिकॉर्डेड. दिस इज कॉल्ड अकाउंट, मीन्स लेजर. इट हेल्प्स यू टू नो द बैलेंसेस ऑफ दैट वेरी अकाउंट. नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज कैपिटल. कैपिटल यू कैन सी इट इज द अमाउंट और एनी एसेट ब्रॉट इन द बिजनेस बाय द बिजनेसमैन इज कॉल्ड कैपिटल. यदि आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं और अपने घर से कैश लेकर आए हैं 10,000 का प्लस 20,000 की आप अदर असेट्स लाए हैं, जैसे कार ले आए, स्टॉक ले आए, तो कुल मिलाकर आपकी 30,000 की कैपिटल कहलाती है. मीन्स एनी थिंग, हियर वी कैन से एनी थिंग, वेदर कैश और अदर देन कैश, एनीथिंग ब्रॉट इन द बिजनेस बाय बिजनेसमैन इज कॉल्ड कैपिटल. बट मेक इट पॉइंट हियर, एनीथिंग ब्रॉड इन द बिजनेस बट इट शुड बी रिलेटेड टू द बिजनेसमैन, इट शुड बी द ऑन प्रॉपर्टी ऑफ द बिजनेसमैन, आउट ऑफ द पॉकेट ऑफ बिजनेसमैन. एनीथिंग मीन्स मे बी कैश प्लस अदर देन कैश, मे बी कैश और अदर देन कैश. द टोटल ऑफ कैश और अदर देन कैश मीन्स स्टॉक, फर्नीचर, कार, वॉट एवर ब्रॉट इन द बिजनेस बाय द बिजनेसमैन, द सम ऑफ दीज टू विल बी कॉल्ड द कैपिटल. इट इज ऑल्सो कॉल्ड ए इंटरनल लायबिलिटी, इंटरनल लायबिलिटी ऑफ द बिजनेस. इंटरनल लायबिलिटी ऑफ द बिजनेस टुवर्ड्स बिजनेसमैन. बेटा देयर इज अ बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट व्हिच सेज दैट द अकाउंट्स आर प्रिपेयर्ड फ्रॉम द पॉइंट ऑफ योर बिजनेस नॉट ऑफ द बिजनेसमैन. जो भी बिजनेसमैन अपना बिजनेस के अंदर लाता है वो बिजनेस की लायबिलिटी कहलाती है बिजनेसमैन के नाम की. ठीक है, इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे अभी. व्हाटएवर कैपिटल इज द कैश और अदर देन कैश मीन इन काइंड एनी असेट मे बी स्टॉक, फर्नीचर एटसेट्रा. The total of these two brought in the business by the businessman is called capital. It is also called the internal liability of the business. Here, it also makes the accounting equation where we can say external liability plus internal liability, that is capital, is equal to total assets. Here you can say that this is the accounting equation. ये accounting equation कहलाती है. Chapter number 6 में आप इसकी detail पढ़ेंगे. Now from here you can say that capital is equal to total assets minus external liability. External liabilities. This is called capital. It is also called accounting equation. When you are talking about the capital, it is internal liability. Make it point. Next, drawings. Vice versa. Vice versa means इसका opposite drawings कहलाती है. जैसे कि कोई भी personal use के लिए owner business से cash withdraw कर ले, कोई असेट ले जाए, स्टॉक ले जाए अपने पर्सनल यूज के लिए, उसकी ड्राइंग्स कहलाती है. इससे उस पर्सन की मींस बिजनेसमैन की कैपिटल रिड्यूस हो जाती है. तो आप किसे लिख सकते हैं इसमें, एनी असेट
any asset taken by the proprietor for the personal use or house use. Any asset, you can say, any asset taken by the proprietor means owner, taken by the proprietor for his or her personal use is called drawings. It reduces the capital. यदि आप बिजनेस में कैश ले रहे हैं, अपने घर के लिए ले रहे हैं, कोई बिजनेसमैन है, ठीक है, उसके घर पर उसके खर्चे होते हैं, बिजनेस से वो कैश लेकर आता है, तो बिजनेस से जैसे वो अपने घर पर कैश लेकर गया तो बिजनेस की कैपिटल कम हो जाती है. माना किसी पर्सन ने बिजनेस स्टार्ट किया था 1 लाख रुपीज से, 10,000 का प्रॉफिट हुआ, तो टोटल कैपिटल उसकी प्रॉफिट इंक्रीज होने के बाद 1,10,000 रही. और उसको घर पर कुछ जरूरत पड़ती है, 5,000 रुपीज निकाल कर ले जाता है, तो ये ड्रॉइंग कहलाएगी जो पर्सनल यूज के लिए निकाल कर ले गया है. और बिजनेस में जो उसकी कैपिटल अभी हमने बताई थी 1,10,000, उसमें से ड्रॉइंग्स माइनस कर दी जाएंगी 5,000, तो बैलेंस बचेगा उसकी कैपिटल का 1,05,000 रुपीज. और ये 1,05,000 रुपीज ना केवल कैश होगा, अदर असेट्स भी होंगी. तो हम कह सकते हैं कि ड्रॉइंग्स एनी असेट, या कैश निकाल कर ले जाए. कई बार बिजनेसमैन क्या करता है, जैसे कन्फेक्शनरी की शॉप है, तो उसके घर पर जो भी गेस्ट वगैरह आते हैं तो अपने कन्फेक्शनरी शॉप से ही उसका जो भी नाश्ता है, ब्रेकफास्ट वगैरह, वाट एवर, नमकीन बिस्किट वगैरह चले जाते हैं. अनदर एग्जाम्पल, कोई फर्नीचर की शॉप है, उसके घर पर स्टूल चाहिए, सोफा चाहिए, तो बिजनेस से बनते हैं, बिजनेस से चले जाते हैं. दैट इज कॉल्ड ड्रॉइंग. मीन एनी असेट टेकन बाय द प्रोप्राइटर फ्रॉम बिजनेस और विथड्रॉन बाय द प्रोप्राइटर फ्रॉम द बिजनेस इज कॉल्ड ड्रॉइंग्स. एंड दीज थिंग्स शुड बी द फॉर द पर्सनल यूज. हाउ यू हैव लाइक दिस वीडियो, यू हैव गॉट दीज टॉपिक्स. In the next video, we will discuss the next basic accounting terms. Thank you.